देखिए, हम तुलसी का काढ़ा के लिए तुलसी का पत्ता तोड़ रही हूँ। ये बहुत ही कारगर औषधि है। क्या चीज़ में है मैं बताती हूँ। ये सर्दी, खांसी, सर दर्द, बुखार में रामबाण इलाज होता है इसका। इसको क्या करिए, इतना तोड़ लीजिए, तोड़ करके और काढ़ा बना के पीना है। इसमें और क्या क्या डलेगा, ये लौंग ले लिए हैं 8-10 दाना, हम एक ओखली में डालते जाएंगे। फिर देखिए, ये गोल की 10 दाना ले रही हूँ, गोल की भी डालेंगे। और दालचीनी का टुकड़ा एक दिए हैं, वो भी डालेंगे। इसको हम अच्छे से चूर लेंगे। तो देखिए, ऑलमोस्ट चुरा गया है। ज़्यादा इसे बारीक नहीं करना है। और इसे देखिए दरदरा ही रखना है। और इसमें हम तुलसी में उझल देंगे और इसमें थोड़ा नमक डालेंगे। 1 कटोरा पानी हम डाल दिए हैं और इतना उबालेंगे और गैस पर चढ़ा देती हूँ। इतना उबालेंगे कि आधा पानी सूख जाए। उसके बाद हमारा काढ़ा तैयार हो जाएगा। इसमें थोड़ी सी नमक डाल रही हूँ, इसमें अजवाइन भी दे रही हूँ और करी पत्ता भी दे रही हूँ। काढ़ा हो गया है तैयार बिल्कुल। अब ये छन्नी से छान लेंगे। देखिए, काढ़ा तैयार। अब इसे सूप सूप करके पीना है, गरम गरम। यही काढ़ा मुझे जान बचा रहा है। और होम्योपैथिक की दवा